अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा लेक्चर है वो कार्डियक मरमर के बारे में है कि मरमर क्या होता है। हमने हार्ट साउंड को भी देखा हुआ है, लेकिन हम ये मरमर क्या होता है अब हमने इसको देख। सबसे पहले हम इनकी डेफिनेशंस को देखेंगे। इसकी डेफिनेशन में है अ कार्डियक मरमर इज एन एबनॉर्मल और अनयूजुअल हार्ट साउंड। यानी ये एक एबनॉर्मल हार्ट साउंड होती है। जैसे हमने हार्ट साउंड देखी थी S1 S2 S3 S4। हमने इन हार्ट साउंड के बारे में देखा है। S1 और S2 तो हमें नॉर्मल सुनाई दे दी होती है, लेकिन जो S3 S4 होती है वो कोई एबनॉर्मल केसेस में सुनाई देती हैं। हम अभी मरमर को देखते हैं क्या होता है। तो क्या है कि हमारे पास जो हार्ट साउंड है वो एबनॉर्मल हमें सुनाई दे रही होती है। हम इसको एक और नाम भी देते हैं, इट इज आल्सो कॉल्ड एन एबनॉर्मल हार्ट साउंड और कार्डियक ब्र्यूड भी कहते हैं और एबनॉर्मल हार्ट साउंड भी कहते हैं। नॉर्मली जब आमतौर पर जब हम इतना सांस ले रहे होते हैं ना, तो आपने देखो कि हमें सिर्फ दो धड़कनें सुनाई दे रही होती हैं। अगर आप अपनी जो चेस्ट पर इस तरह हाथ भी रखें ना, तो आप महसूस करेंगे कि आपको लब ढब ऐसी ही साउंड जो है वो सुनाई दे रही होगी। आपको चार साउंड नहीं महसूस होती हैं। ठीक है, तो हमारे पास नॉर्मली क्या होता है, व्हेन वी हार्ट बीट्स वी हियर नॉर्मल, व्हेन द हार्ट बीट्स वी हियर नॉर्मल हार्ट साउंड S1 एंड S2, बट इन सम कंडीशन, लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसी आ जाती हैं कि एन एक्स्ट्रा साउंड, हमें एक्स्ट्रा साउंड सुनाई देने लग जाती है, जिसे हम कहते हैं मरमर। क्या कहते हैं? मरमर। एन एक्स्ट्रा साउंड कॉल्ड मरमर कैन बी हियर। तो अब जो डॉक्टर्स हमारे होते हैं ना, वो साउंड को सुनते हैं। जो हमारी नॉर्मल हार्ट साउंड होती है ना, नॉर्मल हार्ट साउंड, डॉक्टर उसको स्टेथोस्कोप की मदद से सुनते हैं। ठीक है, स्टेथोस्कोप की मदद से हमें वो जो हम भी उनको सुन सकते हैं, और डॉक्टर्स को भी आपने देखा होगा कि वो क्या यूज करते हैं, स्टेथोस्कोप यूज करते हैं नॉर्मल हार्ट साउंड को सुनने के लिए। तो वो अब जो मरमल होती है ना, उसको हम कैसे सुनते हैं। हमने वो चेस्ट पीस होता है, जो स्टेथोस्कोप का चेस्ट पीस होता है, हम उसे स्पेसिफिक एरिया पर रखते हैं, चेस्ट के स्पेसिफिक एरिया पे रखते हैं, तब जाकर हमें वो मरमर सुनाई देती है। जबकि जो नॉर्मल हमारे पास हार्ट साउंड होती है ना, तो उसकी जरूरी सिर्फ ये होता है कि आप इसको चेस्ट पे रखना है, तो आप उसे सुन सकते हैं। लेकिन जो हमारे पास मरमर होती है ना, उसको सुनने का एक स्पेसिफिक एरिया होता है, उस स्पेसिफिक एरिया पर रखेंगे तभी आपको मरमर सुनाई देगी, अदरवाइज आपको वो मरमर साउंड नहीं सुनाई देगी। अब उस स्पेसिफिक एरिया को हम कहते हैं, उस स्पेसिफिक एरियाज को कहते हैं कॉल्ड आस्कुल्टेटरी एरियाज। क्या कहते हैं? आस्कुल्टेटरी एरियाज कहते हैं। हम उन स्पेसिफिक एरियाज को आस्कुल्टेटरी एरियाज कहते हैं। अब क्या, इफ द मर्मर इज कॉज्ड बाय अ डिजीज ऑफ अ पर्टिकुलर हार्ट वाल्व, अगर वो जो मर्मर है ना, ठीक है, वो इसलिए हमें सुनाई दे रही है कि कोई हार्ट वाल्व जो है ना, उस पर कोई मसला है, तो फिर क्या होगा कि इट इज हेयर्ड बेस्ट इन द आस्कुल्टेटरी एरिया ऑफ दैट वॉल्व। तो हमारे पास क्या होता है कि अगर ना हमारे पास जो वॉल्व, हमने ट्राइकुस्पिड वॉल्व देखी हुई है, ठीक है, हमने बाइकुस्पिड वॉल्व देखी हुई है, तो पल्मोनरी वॉल्व देखी है, तो हमने अयोटा वॉल्व देखी हुई है। तो मतलब हमने ना वॉल्व देखी हुई है। तो आपने पीछे लेक्चर देखा होगा, तो हार्ट स्ट्रक्चर में भी हमने उन वॉल्व को देखा था कि वो क्या होती है, इनका काम क्या होता है। तो अगर उन स्पेसिफिक वॉल्व में कोई इश्यू होता है, तो उसकी वजह से हमें मरमर सुनाई दे रही होती है। अब हमने अगर वो मरमर सुनाई देने, तो हमें उस वॉल्व के, जिस वॉल्व में मसला है ना, उस वॉल्व के आस्कुलेटरी एरिया पर रखेंगे, तो हमें वो मरमर सुनाई देगी। अब है, सम टाइम द मरमर इज सो स्ट्रॉन्ग, कभी कभार होता है कि जो मरमर साउंड होती है ना, वो इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि इट कैन बी फेल्ट बाय टचिंग द चेस्ट, कि आप चेस्ट को इसमें टच करते हैं ना, तो आपको वो फील होने लग जाती है। तो दिस वाइब्रेशन इज कॉल्ड अ थ्रिल। हम इस वाइब्रेशन को क्या कह रहे होते हैं? हम इस वाइब्रेशन को थ्रिल कह रहे होते हैं, कि जब आप अपने चेस्ट पर हाथ रखें और आप मरमर को फील करें, तो हम इसे क्या कहते हैं? थ्रिल कहते हैं। अब कुछ सीवर केसेस ऐसे होते हैं कि जब मरमर सो लाउड हुई होती है, कि मरमर जो हमारे पास बहुत ज्यादा हमें सुनाई दे रही होती है, कि इवन कि हम इसे स्टेथोस्कोप के बगैर भी सुन सकते हैं, कि डैट इट कैन बी इवन बी हेard विदाउट अ स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप के बगैर भी सुना जा सकता है, फ्रॉम अ फ्यू फीट अवे फ्रॉम द पेशेंट। अगर आप पेशेंट से थोड़े फासले पर खड़े हैं ना, आप तब भी उसकी मरमर को सुन सकते हैं स्टेथोस्कोप के बगैर। ये बहुत सीवर केसेस होते हैं, बहुत सीवर केसेस में ऐसा हो रहा होता है कि आप जो हार्ड साउंड है ना, वो कुछ फीट दूर खड़े होकर भी सुन सकते हैं। ठीक है, कार्डिक मर्मर के बाद हमने इसको देखना है कि काजेज ऑफ कार्डिक मर्मर, कि कार्डिक मर्मर के क्या काजेज होते हैं जिसकी वजह से हमें ये मर्मर होता है, मर्मर के हमें साउंड सुनाई देने लग जाती है, वो हमें मर्मर सुनाई देती है। तो उसके काजेज क्या, हमने उनके काजेज को देखना है। तो कार्डिक मर्मर अकर, ये होती है बिकॉज ऑफ चेंज इन द पैटर्न ऑफ ब्लड फ्लो। ब्लड फ्लो का अगर पैटर्न चेंज हो जाता है ना, तो हमें मर्मर सुनाई देती है।
हमारा ब्लड स्ट्रीमलाइन फ्लो कर रहा होता है, मतलब वो इर्रेगुलर फ्लो नहीं कर रहा होता, एक तरतीब के साथ स्मूथली वो ना जा रहा होता है हमारी बॉडी में। लेकिन अगर उसका पैटर्न खराब हो जाता है ना, तो फिर हमें मरमर सुनाई देती है। तो अब हम देखेंगे नॉर्मली ब्लड फ्लो क्या होता है। नॉर्मली ब्लड फ्लोज इन अ स्मूथ एंड स्ट्रेट वे, एक सीधे और स्मूथ वे के साथ जा रहा होता है, जिसको हम क्या कह रहे होते हैं, स्ट्रीमलाइन फ्लो थ्रू द हार्ट एंड ब्लड वेसल। हार्ट और ब्लड वेसल से एक स्मूथ तरीके से जा रहा होता है। बट इन एबनॉर्मल कंडीशन, जब कंडीशन नॉर्मल नहीं होती, एबनॉर्मल होती है, जैसे कि वाल्वुलर डिजीजेस होती हैं, तो जो हमारा ब्लड फ्लो करता है वो स्ट्रीमलाइन फ्लो नहीं हो रहा था, अब वो टर्बुलेंट बन जाता है। अब जो ब्लड का फ्लो है वो टर्बुलेंट होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, डिस्टर्ब्ड एंड इरेगुलर फ्लो है ब्लड का। अब जब डिस्टर्ब एंड इरेगुलर फ्लो है ब्लड का, तो हमें क्या सुनाई देगी, हमें मरमर सुनाई देगी। अब दिस टर्बुलेंट ब्लड फ्लो प्रोड्यूसेस अ कार्डियक मरमर। तो ये टर्बुलेंट ब्लड फ्लो क्या प्रोड्यूस कर रहा होता है, कार्डियक मरमर। तो मरमर कैन बी काज्ड बाय, मरमर इन तीन वजूहात से भी काज हो रही होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, वाल्वुलर डिजीज। अगर हमारे वॉल्व में कोई मसला आता है, वॉल्व में कोई इशू हो जाता है, वॉल्वुलर डिजीज हम उससे कहते हैं, अगर वो होता भी हमें मरमर सुनाई दे रही होती है। इसी तरीके से अगर सेप्टल में कोई डिफेक्ट आ जाए, तब हमें मरमर सुनाई देती है। वस्कुलर डिफेक्ट्स आ जाए, वस्कुलर में कोई डिफेक्ट्स आ जाए, तब भी हमें मरमर सुनाई दे रही होती है। तो ये जो काजेज है मरमर के सुनाई देने के, कि हमें मरमर कब सुनाई दे रही होती है, क्या वजूहात होती है जिसकी वजह से हमें मरमर सुनाई देने लग जाता है, हमने उनके काजेज को अच्छे से देख लिया। उसके काजेज में से हमने सबसे पहले देखा था वाल्वुलर डिजीज। अब हम देखेंगे कि वाल्वुलर डिजीज होता क्या है, कितनी टाइप्स की होती हैं, तो हमने अब इसको देखना है। तो वाल्वुलर डिजीज आर ऑफ टू टाइप्स। वाल्वुलर डिजीज हमारे पास दो टाइप्स की होती हैं, उनके नाम क्या है, एक तो होता है स्टीनोसिस हो जाता है, एक होता है इनकॉम्पिटेंस। एक क्या होता है, इनकॉम्पिटेंस। अब हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे, पहले स्टीनोसिस को देखेंगे, फिर इनकॉम्पिटेंस को देखेंगे। स्टीनोसिस क्या होता है, स्टीनोसिस मीन्स नैरोइंग ऑफ अ हार्ट वाल्व। अगर जो हमारी हार्ट वाल्व है वो नैरो हो जाए, तंग हो जाए, तो क्या हो जाता है कि नैरो ओपनिंग हो जाती है। तो अब नैरो ओपनिंग की वजह से क्या होता है कि ब्लड हैज टू पास थ्रू द वाल्व वेरी फास्ट। तो ब्लड को बहुत फास्ट जो है उस वाल्व से गुजरना पड़ता है, विच काज द टर्बुलेंट ब्लड फ्लो, जो हमारे पास इरेगुलर जो है वो ब्लड फ्लो को कर देता है। दिस टर्बुलेंस प्रोड्यूस अ मरमर। अब ये ना, आप इधर आपने एक देखा कि ब्लड जो है उसको पास करना होता है बहुत स्पीड से, आपने देखा। अब देखिए, अब हमारे ज़हन में सवाल आता है कि भाई रास्ता तंग है, रास्ता छोटा है, तो ये कैसे हो सकता है कि ज़्यादा चीज़ पास होगी, कि मतलब अब ब्लड को ज़्यादा जो है वो पास करना पड़ेगा। तो ये क्या सीन है, देखें, अगर आपने घर में कभी वो जो पाइप है वो पानी वाला पकड़ा हो, तो जब आप उसके पाइप के ऊपर आगे अंगूठा रखते हैं ना, तो वो ज़्यादा प्रेशर से ज़्यादा स्पीड से जा रहा होता है। तो इसीलिए अब जो वो ज़्यादा स्पीड से आगे की तरफ जा रहा होता है, इसी को हम क्या कह रहे होते हैं कि जब हमारा जो तंग हो जाती है, वो तंग हो जाती है, तो ब्लड को बहुत स्पीड से जाना होता है, और इसके इस फ्लो को, जो इसका फ्लो जो स्पीड अप हो गया है, हम इसको क्या कह रहे होते हैं, टर्बुलेंट ब्लड फ्लो। अब टर्बुलेंट ब्लड फ्लो क्या करता है, मरमर को प्रोड्यूस करता है, हमने पीछे देखा। ये था हमारे पास कि स्टीनोसिस में क्या होता है कि हमारी वॉल्व, बस आपने ये याद रखना है कि स्टीनोसिस में हार्ट वॉल्व क्या हो जाती हैं, नैरो हो जाती हैं। अब इनकॉम्पिटेंस में क्या होता है कि इनकॉम्पिटेंस मींस वीकनिंग ऑफ द हार्ट वाल्व। अब जो हार्ट वाल्व ना वीक हो गई हैं, कमजोर हो गई हैं, तो फिर क्या होता है कि व्हेन द वाल्व बिकम वीक, जब वाल्व वीक हो जाती है, इट कैन नॉट क्लोज प्रॉपर्ली। तो वो प्रॉपर तरीके से क्लोज नहीं हो पाती, क्योंकि वो वीक हो चुकी होती हैं। तो अब क्या होता है, बिकॉज ऑफ दिस ब्लड फ्लो, बैकवर्ड बैक फ्लो, जब वो अच्छे से बंद ही नहीं हो रही, वो वाल्व में वो ढक्कन ही बंद नहीं हो रहा, तो ब्लड जो है वो वापस बैकवर्ड मूव करने लग जाता है, जो क्रिएट कर देता है हमारे पास टर्बुलेंस, विच क्रिएट टर्बुलेंस एंड प्रोड्यूस अ मरमर, और हमारे पास मरमर को प्रोड्यूस कर देता है। टर्बुलेंस क्या होता है कि किसी किस्म की भी हमारे ब्लड के फ्लो में डिस्टर्बेंस क्रिएट हो, तो हम उसे क्या कहते हैं, टर्बुलेंस कहते हैं। अब टर्बुलेंस से क्या होता है, अब ये टर्बुलेंस क्यों हुआ, बैक फ्लो जा रहा था, वो वो जो है वो अच्छे से बंद नहीं हो रही थी, तो इस वजह से। तो दिस कंडीशन इज आल्सो कॉल्ड, हम इसको एक और नाम भी दे रहे होते हैं, इनकॉम्पिटेंस को एक और नाम देते हैं, जो कि है रीगुर्गिटेशन। क्या कह रहे हैं, रीगुर्गिटेशन भी कह रहे होते हैं, और वाल्वुलर इनसफिशिएंसी भी कह रहे होते हैं। हम इसको दो नाम दे रहे होते हैं इस कंडीशन को, इनकॉम्पिटेंस को। एक होता है रीगुर्गिटेशन, और एक होता है वाल्वुलर इनसफिशिएंसी। ठीक है, ये हमारे पास था वाल्वुलर डिजीज। अब हमने
कार्डियक जो हमारी मर्मर है हमने उसको क्लासिफाइड किया हुआ है, उसकी क्लासिफिकेशन देखते हैं क्या होता है कि कार्डियक मर्मर आर डिवाइडेड इनटू थ्री टाइप्स। हमने उसको थ्री टाइप्स में डिवाइड किया हुआ है और वो कौन सी है कि सिस्टोलिक मर्मर, एक है डायस्टोलिक मर्मर और एक है कंटिन्यूस मर्मर। ये तीन किस्म की जो हमारे पास मर्मर होती हैं, एक तो होती है ना सिस्टोलिक मर्मर होती है कि वो हमारे पास कॉन्ट्रैक्शन की वजह से हो रही होती है मरमर, और एक होती है डायस्टोलिक मरमर जो रिलैक्सेशन की वजह से हो रही होती है, और किसी कंटिन्यूस मरमर जो लगातार होती रहती है। अब हम इनको स्टेप बाय स्टेप डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे सिस्टोलिक मरमर क्या होती है। आ सिस्टोलिक मरमर इज द मरमर दैट अकर ड्यूरिंग सिस्टोल, जो सिस्टोल के दौरान होती है यानी कॉन्ट्रैक्शन के दौरान होती है, जब हमारी वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तब जो मरमर होती है हम उसे कहते हैं सिस्टोलिक मरमर। इट कैन अकर इन द फ्लोइंग कंडीशंस। ये कब कब हो सकती है, ये कुछ कंडीशन है जब ये होंगी तब हमारे पास सिस्टोलिक मरमर होगी। अब वो कंडीशन कौन सी है? सबसे जो पहली कंडीशन है वो है इनकॉम्पिटेंस ऑफ आर्टरियोवेंट्रिकुलर वाल्व। अगर इनकॉम्पिटेंस हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, क्या होता है वीक हो जाना, कमजोर हो जाना वोल्व का। अब कौन सी वोल्व अगर कमजोर होगी, एट्रियोवेंट्रिकुलर वोल्व अगर कमजोर हो जाती है, वीक हो जाती है, तब हमारे पास क्या होगा, सिस्टोलिक मरमर होगी। अब इसमें क्या होता है कि इफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व कौन सी होती है, मिट्रल एंड ट्राइकुस्पिड वाल्व बिकम वीक, अगर वो वीक हो जाए दे कैन नॉट क्लोज कंप्लीटली, वो कंप्लीटली क्लोज नहीं कर पाती बिकॉज ऑफ दिस ब्लड फ्लो बैकवर्ड फ्रॉम वेंट्रिकल्स टू एट्रिया ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो हमारे पास क्या होता है कि जब ब्लड फ्लो है वो बैकवर्ड मूव करने लग जाता है वेंट्रिकल से एट्रिया में, तो दिस काज अ मरमर, ये मरमर का बाइस बनती है। अब दिस मरमर इज यूजुअली अ हार्श ब्लोइंग साउंड, ये हार्श ब्लोइंग साउंड होता है विद हाई फ्रीक्वेंसी, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, हाई होती है। तो ठीक है, दिस मरमर क्या होती है, ये यूजुअली हार्श ब्लोइंग साउंड होती है विद हाई फ्रीक्वेंसी होती है। ये था हमारी पहली कंडीशन जब हमारे पास सिस्टोलिक मरमर होगी। अब इसकी दूसरी कंडीशन क्या है कि स्टीनोसिस ऑफ फेमिल्यूनर वाल्व। स्टीनोसिस क्या है कि उसका उस वॉल्व का क्या हो जाना, नैरो हो जाना। तो इन aortic valve stenosis the pressure is the left ventricular increase up to 300 मिलीमीटर Hg during systole। सिस्टोल के दौरान उसका प्रेशर इतना इंक्रीज हो जाता है और फिर क्या होता है कि दिस कॉज वेरी स्ट्रॉन्ग ट्यूबुलेंस इन ब्लड फ्लो, ये ब्लड फ्लो में बहुत स्ट्रॉन्ग टर्बुलेंस, बहुत स्ट्रॉन्ग डिस्टर्बेंस को क्रिएट कर देता है और द वाइब्रेशन ऑफ दिस साउंड कैन बी फेल्ट एज थ्रिल्स। तो हम इसको थ्रिल्स, जैसे थ्रिल्स होती है ना, मतलब हम इसकी वाइब्रेशन को महसूस कर सकते हैं अगर हम क्या करेंगे कि चेस्ट के ऊपर अगर हम हाथ रखेंगे ना तो हम इसकी थ्रिल्स को, इसकी साउंड्स को महसूस कर सकेंगे। अब वो कैसे महसूस कर सकेंगे, बाय टचिंग द लोअर नेक रीजन एंड अपर चेस्ट इन सीवर केसेस। बहुत अगर सीवर केस हो ना उसमें हम क्या करेंगे, हम नेक के रीजन में, लोअर नेक रीजन में और अपर चेस्ट के में हम जब हैंड रखेंगे तो हम क्या कर सकेंगे, मरमर को सुन सकेंगे। ठीक है, मरमर को सुन सकेंगे। इन सीवर केसेस द मरमर कैन बी हेard फ्रॉम अ फ्यू फीट अवे, इट इज अ हार्श एंड लाउड साउंड। ठीक है, अब ये था कि हम जो है वो हाथ रखकर सुन सकते हैं, लेकिन कुछ सीवर केसेस होते हैं, उन सीवर केसेस में क्या होता है कि हम उस मरमर को सुन सकते हैं कुछ फासले से भी, अगर हम पेशेंट से दूर खड़े हैं हम तब भी उसको सुन सकते हैं। थर्ड कंडीशन है मरमर ड्यू टू एनीमिया। इन सीवर एनीमिया ब्लड बिकम्स लेस विस्कस, जो हमारा ब्लड है वो लेस विस्कस हो जाता है, यानी थिन हो जाता है, पतला हो जाता है एंड द फ्लो ऑफ ब्लड बिकम फास्टर। देखिए, अगर आप ना एक तरफ शहद को घुराते हैं और दूसरी तरफ पानी को घुराते हैं तो ज्यादा तेज जिसका फ्लो होगा वो किसका होगा, पानी का, क्योंकि पानी क्या है, थिन है। तो हमारा जो ब्लड है वो भी बहुत ज्यादा थिन हो जाता है जिसकी वजह से ब्लड का फ्लो बहुत ज्यादा तेज हो जाता है। बिकॉज ऑफ दिस फास्ट फ्लो, इस फास्ट फ्लो की वजह से क्या होता है, सिस्टोलिक मरमर में भी हेड, हम सिस्टोलिक मरमर को सुन सकते हैं। अब चौथी जो कंडीशन है सिस्टोलिक मरमर की वो है सेप्टल डिफेक्ट। सेप्टल डिफेक्ट में क्या होता है कि इन इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट ब्लड फ्लोज फ्रॉम द लेफ्ट वेंट्रिकल टू द राइट वेंट्रिकल ड्यूरिंग सिस्टोल।
इसमें जो हमारा ब्लड होता है वो लेफ्ट वेंट्रिकल से राइट वेंट्रिकल में जाती है सिस्टोल के दौरान। तो इसमें क्या हो जाता है, इन दिस एबनॉर्मल फ्लो प्रोड्यूस अ सिस्टोलिक मर्मर। ये एक एबनॉर्मल जो हमारे पास फ्लो है ब्लड का, ये सिस्टोलिक मर्मर का बाइस बनती है। और सेप्टल डिफेक्ट इज अ रेयर डिसऑर्डर, यानी ये इतनी आम नहीं है। ये जो डिसऑर्डर है ना सेप्टल डिफेक्ट, ये एक रेयर केस है, इतना ज्यादा नहीं होता। ठीक है, तो जो पांचवी कंडीशन है सिस्टोलिक मर्मर की वो है कोलकटेशन ऑफ अयोर्टा। कोलकटेशन ऑफ अयोर्टा ये क्या है? कोलकटेशन ऑफ अयोर्टा इज द कंजेंशियल डिसऑर्डर इन विच पार्ट ऑफ द अयोर्टा बिकम नैरो। इसके अंदर क्या होता है कि हमारे पास जो अयोर्टा है ना उसका पार्ट नैरो हो जाता है। बिकॉज ऑफ दिस नैरोइंग अ लाउड मर्मर इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग सिस्टोल। सिस्टोल के दौरान एक लाउड मर्मर प्रोड्यूस होती है। दिस मर्मर कैन आल्सो बी हियर्ड इन द अर्ली पार्ट ऑफ डायस्टोल। हम इसको डायस्टोल के अर्ली पार्ट में भी सुन सकते हैं। अभी रिलैक्सेशन होने वाली हो ना तो उसके शुरू के पार्ट में भी हम इसको सुन सकते हैं, इस वाली मरमर को। का भी आपको पता ही होगा, अगर आपने हमारा लेक्चर देखा हुआ है, कि वो क्या होता है कि जो अयोर्टा होता है ना वो हार्ट से ब्लड लेता है और पूरी बॉडी में उसकी सप्लाई कर रहा होता है। वो अयोर्टा का काम होता है। अब हमने देखना है डायास्टोलिक मरमर क्या होता है। ठीक है, पहले हमने देखा सिस्टोलिक मरमर, वहां पे हमारी जो एक टाइप थी मरमर की वो कंप्लीट हो गई। अब हम देख रहे हैं कि डायास्टोलिक मरमर क्या होता है। तो अ डायास्टोलिक मरमर अकर्स ड्यूरिंग डायास्टोल। जाहिर बात है, नाम से जाहिर हो रहा है ये डायास्टोल के दौरान होगा, जब हमारा हार्ट रिलैक्स कर रहा होगा और ब्लड से फिल हो रहा होगा, तब हमारे पास क्या होगी, हमारे पास डायास्टोलिक मरमर हो सकती है। अब इसकी कंडीशन क्या है? इट अकर इन फ्लोइंग कंडीशंस। वो कौन सी कंडीशन है? एक है स्टीनोसिस ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। ठीक है, अब क्या हो रहा है? अब स्टीनोसिस हो रहा है किसका? एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व का। व्हेन द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व बिकम नैरो, टर्बुलेंस अकर व्हेन ब्लड फ्लोज फ्रॉम द एट्रिया इनटू वेंट्रिकल्स ड्यूरिंग डायस्टोल। देखिए कंडीशन नाम वही है सेम, वहां यहाँ पर भी स्टीनोसिस हो रहा है, वहां पर भी स्टीनोसिस हो रहा था, वहां पर भी स्टीनोसिस एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व का हो रहा था, यहाँ पर भी स्टीनोसिस एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व का ही हो रहा है। लेकिन फर्क क्या है? फर्क सिर्फ ये है ड्यूरिंग डायास्टोल। वहां पर था ड्यूरिंग सिस्टोल और यहाँ पर है ड्यूरिंग डायास्टोल। अब क्या होता है कि मिट्रल वाल्व स्टेनोसिस मर्मर इज हेयर्ड बेस्ट एट द मिट्रल एरिया। अगर आपका स्टेनोसिस जो है वो मिट्रल वाल्व में हुआ है तो आप इस वाली मर्मर को मिट्रल एरिया में ही अच्छे से सुन सकते हैं। अब ट्राइकुस्पिड वाल्व स्टेनोसिस हो तो मर्मर जो है वो आपको ट्राइकुस्पिड एरिया में सुनाई देगा। ठीक है, जो ये वाला मर्मर है ना ये यूजुअली होता है वीक होता है एंड लो हैज लो फ्रीक्वेंसी। इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है? लो होती है। और ये क्या होता है? ये जरा वीक होता है। कि सम टाइम द मर्मर ऑफ मिट्रल स्टेनोसिस कैन नॉट बी हर्ड विद स्टेथोस्कोप बिकॉज ऑफ इट्स लो फ्रीक्वेंसी। आपने देखा इसकी फ्रीक्वेंसी इतनी लो होती है, इतनी लो होती है, और ये इतनी वीक जो मर्मर होती है ना कि आप इसको कभी कभार स्टेथोस्कोप से भी नहीं सुन पाते। ठीक है, ये है, ये वीक मर्मर है। but it can be felt as mild thrill over the mitral area of the chest। लेकिन अगर मिल्ड थ्रिल हो तो उस केस में हम इसे सुन सकते हैं मिट्रल एरिया ऑफ द चेस्ट पर। ठीक है, अब दूसरा केस क्या था? दूसरी कंडीशन क्या थी? वो है इनकॉम्पिटेंस ऑफ सेमील्यूनर वाल्व। अब सेमील्यूनर वाल्व का इनकॉम्पिटेंस हो जाना, तो इफ द सेमील्यूनर वाल्व अयोर्टिक और पल्मोनरी वाल्व, सेमील्यूनर वाल्व कौन सी हमारे पास? अयोर्टिक और पल्मोनरी वाल्व है। अगर वो वीक हो जाए, बिकम्स वीक हो जाए, तो ब्लड का फ्लोज क्या होने लग जाता है? वो बैकवर्ड हो जाता है फ्रॉम द अयोर्टा इनटू द वेंट्रिकुलर ड्यूरिंग डायस्टोल। तो डायस्टोल के दौरान क्या होता है कि ब्लड का फ्लो एओर्टा से वापस वेंट्रिकल में आने लग जाता है। अब ये क्या प्रोड्यूस कर देता है भाई? ये भी हमारे पास मरमर को प्रोड्यूस कर सकता है। अब जो ये वाला मरमर है ना, ये लाइक अ ब्लोइंग साउंड है विद लो फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी इसकी भी लो है लेकिन इसकी साउंड कैसे होगी? ब्लोइंग साउंड होगी। अब डायस्टोलिक मर्मर के बाद जो हमारी लास्ट टाइप है वो है कंटिन्यूस मर्मर। तो अ कंटिन्यूस मर्मर इज हियर्ड कंटिन्यू। अभी जो हमारे पास कंटिन्यूस मर्मर होगी वो हम हियर कर सकते हो, जो सुन सकते हैं कंटिन्यूसली। वो हम बगैर किसी रुकावट के उसे मुसलसल सुन सकते हैं ड्यूरिंग बोथ सिस्टोल एंड डायस्टोल। ये सिस्टोल में भी सुनाई दे रही होती है और डायस्टोल में भी सुनाई दे रही होती है। इट अकर्स इन कंडीशन सच एज पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। इसकी एक ही कंडीशन है, उसका नाम है पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। अब इसमें क्या होता है कि इफ द डक्टस आर्टरियोसिस रिमेन ओपन आफ्टर बर्थ, अगर वो बर्थ के बाद ओपन ही रह जाए, वो क्लोज ना हो, वो ओपन ही रह जाए, तो हम इसे क्या कहते हैं? पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस। इन दिस कंडीशन, इस कंडीशन में क्या होता है कि आपको कंटिन्यूसली मर्मर इज हियर्ड। आप कंटिन्यूसली जो मर्मर को सुन सकते हैं। हाउएवर द मर्मर इज लाउडर ड्यूरिंग सिस्टोल। लेकिन ताहम हम बात कर रहे हैं कि जो मर्मर होती है ना
वो लाउड होती है, वो जो हमारी मरमर होती है वो लाउड होती है सिस्टोल के दौरान, लेस इंटेंस, और वो हमारे पास लेस इंटेंस होती है ड्यूरिंग डायस्टोल। डायस्टोल के दौरान ये लेस इंटेंस होती है, यानी इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती। बिकॉज ऑफ दिस साउंड पैटर्न इट इज आल्सो कॉल्ड मशीनरी मरमर। ठीक है, हम बात करें जब हमारे पास पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस होता है तो उसमें दोनों डायस्टोल के दौरान फिर सिस्टोल दोनों के दौरान ही हमें मरमर सुनाई दे रही होती है। लेकिन जो सिस्टोल के दौरान मरमर सुनाई देती है वो लाउडर होती है, जो डायस्टोल के दौरान होती है उसको हम वो लेस इंटेंस होती है, वो इतनी ज्यादा जो है वो लाउडर नहीं होती है। और हम इस किस्म के साउंड पैटर्न को क्या कहते हैं, मशीनरी मरमर। इज अ हार्श ब्लोइंग साउंड एंड इज हियर्ड बेस्ट इन द पल्मोनरी एरिया। अगर आप इसको सुनना चाहते हो तो अगर आप इसको बेस्ट, अगर जिस जगह पर ये सुनाई देती है वो पल्मोनरी एरिया, पल्मोनरी एरिया में आपको बेस्ट सुनाई देगी। दिस मर्मर इज यूजुअली हियर्ड अबाउट 1 ईयर आफ्टर बर्थ। आफ्टर बर्थ जो है ना वो डक्टस आर्टेरियोसिस ओपन रह जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमें मर्मर सुनाई देती है। लेकिन बच्चा पैदा हुआ तो वो हमें सुनाई देना शुरू नहीं हो जाती है, वो उसके 1 साल बाद, उसकी बर्थ के 1 साल बाद वो हमें मर्मर आमतौर पर जो है वो सुनाई देती है। ये हमारे पास मर्मर का लेक्चर था। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।